अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग यार। आज फाइनली मैंने अपने बजीज के बेबीज़ को जो है वो बाहर निकाला था और यही देखने के लिए निकाला था कि यार इनको बहुत ज़्यादा गर्मी तो नहीं लग रही है, लेकिन इनको गर्मी नहीं लग रही थी। ये बच्चा आपके सामने बिल्कुल बाहर था और ये बिल्कुल मेरे हाथ पे आके ऐसा बैठा हुआ था जैसे ये बिल्कुल जो है वो ट्रेन बच्चा हो, और बिल्कुल परेशान नहीं हो रहा था और सुकून से बैठा हुआ ही था। थोड़ी देर बाद ये खुद ही मेरे पास से उड़ने लगा तो मैंने इसको पकड़ लिया। शायद मुझे लगा कि ये उड़ जाएगा, लेकिन ये नहीं उड़ा। लेकिन यार आप देख सकते हैं गर्मी के मौसम में अगर आपने अपने बजीज का ख्याल नहीं रखा ना, तो वो यार मर सकते हैं और वो बीमार हो सकते हैं। इस तरीके के उनमें वायरस फैल सकता है। तो यार आपने गर्मी के सीज़न में क्या करना है अपने बजीज के साथ, आपने उनको बहुत ज़्यादा हाइजीनिक रखना है और अपने अपने केज की सफाई वगैरह रखनी है। और अब मेरा केज बहुत गंदा हो रहा है यार, मैंने सोचा कि मैं आज इसकी सफाई करूँगा और सफाई का ब्लॉग जो है मैं आपको बिल्कुल दिखाऊंगा। लेकिन शर्त ये है कि आप पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को लाइक कर दें और आने वाली वीडियो का